एक ऐसा प्लांट जो बिल्कुल लिप्स जैसा दिखता है। इस प्लांट का नाम है साइकोट्रिया इलेटा और इसे हुकर्स लिप्स भी बोलते हैं। पर एक्चुअली में जो हमें लिप जैसे स्ट्रक्चर दिखते हैं वो फ्लावर नहीं बल्कि ब्रैक्ट्स होते हैं, मतलब कि मॉडिफाइड लीव्स, जो बर्ड्स और इंसेक्ट्स को पॉलिनेशन के लिए अट्रैक्ट करने के लिए होते हैं। रियल फ्लावर्स तो इन लिप्स के अंदर छोटे से ब्लूम होते हैं और सबसे शॉकिंग बात, ये लिप्स कुछ समय बाद डिसअपियर भी हो जाते हैं। ये है नेचर का अमेजिंग प्लांट।